बात है, वो जो कवर वाला जो है, मिट्टी पट्टी तो आधा घंटा रहना है, तो कवर वाला आधा घंटा, मिट्टी पट्टी आधा घंटा, कवर भी आधा घंटा, नॉट मोर देन दैट, ज़्यादा से एक बार। यस सर। सर ये एस्ट्रोलॉजी का पूछना था, कब पूछूं थोड़ा? एस्ट्रोलॉजी का क्लास में पूछेंगे, अभी तो नेचुरोपैथी चल रहा है और मेरा ट्रैक उधर पकड़ता है तो फिर उधर से घुमा दोगे तो फिर मेन सब्जेक्ट नहीं है। ये इस गुरुकुल से 60 किलोमीटर अंदर जंगल जाओगे तो मैं बताया था एक वाटरफॉल पड़ेगा खंडाधार, इधर 40 किलोमीटर जाओगे तो एक पड़ेगा फुलुडी, इधर 40 किलोमीटर जाओगे प्रधानपाट, इधर 40 किलोमीटर जाओगे गुदगुदा। यहाँ से और 20 किलोमीटर घूमोगे तो फुलझर, फूल जैसे पानी झर रहा है नीचे से, ऐसा ऑटोमेटिक पहाड़ के ऊपर टॉप ऑफ द हिल पानी ऐसा उठ के पूरा ऐसा गिर रहा है, बोलोगे कोई वाटर पंप लगाया अंदर। और पहाड़ का ऐसा बेल्ट है, देखो ऐसा बेल्ट है, और पानी यहाँ से जब जाता है बुद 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 करके वो फूल जैसे झरता है पानी। आप ऐसा फाउंटेन देखा होगा जो ऐसा गया है, लेकिन ऐसा फाउंटेन है वो, बहुत मजा आता है, सुंदर वातावरण। लेकिन 3.5 किलोमीटर चलना पड़ेगा उस रास्ता। मैं तो ये नौटंकी है मेरा, ऐसे ही घूमते रहता हूँ। एक बार गुरुकुल के लिए ऐसे कैंपेनिंग चल रहा था, गांव जाके बच्चे और आचार्य के लिए। 35 किलोमीटर जंगल, 35 किलोमीटर आपको घर दिखाई देगा नहीं, जंगल ही जंगल, मिट्टी का रास्ता। उधर का जितने सारे गांव हैं, ग्रामीण क्षेत्र है, ढेर आदिवासी। और उस रास्ता पे मेरा बुलेट नहीं देखो, लाल वाला नया लिया था उस समय बुलेट, मतलब बहुत पुराना बात कर रहा हूँ, बुलेट पे आ रहा था। उस रास्ते पे खाना पीना नहीं, और हम जात के ब्राह्मण, भगवान ब्राह्मण को बनाया है खाने के लिए। कोई जन्म हुआ तो खाने जाएगा, कोई मर गया तो खाने जाएगा, किसी का शादी हुआ खाने जाएगा, किसी का जनेऊ हुआ खाने जाएगा, खाएगा पिएगा, फिर दक्षिणा मांग के लाएगा, दक्षिणा दो। तब देखा एक औरत, और तब तक मेरे को बड़ा जोर भूख लग, ए बाबू मोबाइल थोड़ा बंद करेगा, ए बाबू बीड़ी है। एक औरत, ए बड़ा मेरे से भी एकदम लंबा हट्टा, उसका एक हाथ मेरा पैर बड़ा, और पीछे इतना बड़ा बोझा बोई है दोनों तरफ, सर में एक ठो बड़ा बोझा। उस रास्ते पे कोई गाड़ी चलता नहीं है, कोई ट्रक गाड़ी मोटर कुछ। उस समय लाइन भी नहीं था और सारे चल के ही कवर करना था। मैं अकेले जंगल, औरत को देखा वो सब बोझा उतारती है। मैं भी थोड़ा सा उतना दूर घूम के थक गया था। वो औरत को देख के ही मेरा मन कुछ अलग हो गया, देखने का इच्छा हुआ। अरे यार, जिंदगी में ऐसा नहीं देखा कभी, ऐसा मस्त स्ट्रांग लग रहा है, बोल्ड, फुल एनर्जी, आदिवासी, काला चेहरा, लेकिन चेहरा में कुछ अलग तेज, एक अलग शक्ति। और जितना बड़ा बड़ा बोझा था, एक बोझा मेरा उठाने का दम नहीं होगा। उठा के रखी, बर्तन निकाली इतना बड़ा, चावल डाल के, लाल लाल चावल, गांवली चावल, गुड़ा धान बोलते हैं, बहुत बड़ा बड़ा होता है। एक तो पानी धान है, वो धान का गज 25 फुट 27 फुट ऊंचा होता है। वो डैम के अंदर खेती होता है, नहीं वो पानी भात बोलते हैं उसको नाव में ही बुना जाता है और नाव में ही काटा जाता है। उसमें ना कभी हल जोता जाता है, ना कोई बैल उसमें हल जोता है। वो हमारे इधर है, मंदिरा डैम के आसपास, मौका मिलेगा तो लेके जाएंगे। मैं भी खुद गया हूँ, नाव में धान काटता हूँ, और एक भात तो ये उंगली मोटा से बड़ा होगा, पूरा हम लोग खाता है। आप लोग का मुंह में निकलेगा नहीं चबा के, लेकिन मीठा, उस चावल का मीठा मत बोलो। और वो धान इधर कहीं होता नहीं, वो खाली पानी में होता है। और उसका क्वालिटी क्या है, बारिश के दिन में जब बारिश चारों तरफ होता रहेगा, डैम में हर रात के भर 5 फुट 6 फुट पानी बढ़ेगा, तो धान भी रात के अंदर 5 फुट 6 फुट बढ़ जाएगा। ऐसा बांग्लादेश धान होता था। हाँ, वो जब पानी बढ़ जाता था, वो धान बढ़ जाता, उसका बीज है अवेलेबल है। बीज का चिंता मत करो, मेरे पास बीज तो उसमें वो जो औरत है, मैं ऐसे देखता रहा,
तब तक तुरंत वो आसपास से लकड़ी पत्ता जुगाड़ कर ली, जंगल से, जंगल का रास्ता है, उनका तो आदत है। वो माचिस उचिस लगा के, आग लगा के भात बैठा दी, पास में नाला था, पानी ला के डाल दी, भात बैठा। मैं उसका भात का सुगंध सूंघ के इच्छा हुआ कि हमको तो भात देती तो खा लेते, बाद में बामन और कुछ देखते। ठीक है, तो वो जो भात बना रही थी तो हम भी क्या किए ना, चकुलिया पंडा को सुने हो कि नहीं? हाँ। चकुलिया पंडा हाँ सुने हो? नहीं सुने हो? एक ब्राह्मण था, बहुत भूखा, गरीब दरिद्र, तो पानी में जाके बोलेगा खीरी खाऊची मीठा लगेला, भात खाची मीठा लगा, रोटी खाया मीठा लगा, पानी को ही ऐसे। फिर भगवान आ गया ढड़म, ठीक है, फिर तो आशीर्वाद दिया वगैरह वगैरह। वो पानी पी पी के सब बोलता था। तो हम भी चकुलिया पंडा बन गया, हम भी कुछ पत्ता उत्ता ला के अपने मन ही मन जुगाड़ कर रहा है, सिलाई करेंगे तो मांग खा ले, क्या भूखी। बामन भिखारी चौसा अहंकारी बताया गया। क्षत्रिय लोग अहंकारी होता है, युद्ध करेगा, ब्राह्मण भिखारी होता है, भीख मांग के खाएगा, तो मांग लेंगे। तब तक उसका भात बन गया, भात बैठा कि वो अपना नाला की तरफ गई, नहा धो के हग मुद के जो भी आ गई, तब तक भात बन गया है। हम उधर देख रहे हैं उसका नौटंकी। उधर से देखें कि उसके पीछे पीछे कुत्ता भी आया हुआ है, बड़ा सा उसी के जैसा है, गोल मटोल मस्त, ये बड़ा मुंह। तो कुत्ता को देख के, कुत्ता को देख के समझ में आ गया कि शायद मेरे को कम मिलेगा। ठीक है, तब बुढ़िया भात हो गया, देखा चुपचाप के, एक तो बड़ा सा दूसरा मटकी निकालती है, भात से सब पेज पानी, पेज समझते हो, माड़ पानी, हाँ, उस हंडी में गिराती है। मैं बोला यार बुढ़िया तो बहुत बुद्धिमान है, हम लोग का उड़िया लोग होता, शहरी लोग होता, एजुकेटेड इडियट होता, काला अंग्रेज होता, मैकोले एजुकेटेड होता, तो सारा माड़ क्या करती, मिट्टी पर पानी में फेंक देते, नीचे फेंक देते। ये मटकी में रख रही है। उसके बाद सारा भात एक बार हाथ लगा के चीप दी, पत्ता पकड़ के, और माड़ निकला, उसमें डाल दी, भात को लेके रास्ता में ऐसा ऐसा फेंक दी। कुत्ता बाबा राम सब चाट गया, मैं देखता रहा, और पूरा माड़ पानी उठा के ढक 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 पी गई। मेरे को माड़ भी नहीं दिए। मेरा दिमाग हटल हो गया, बोला अरे यार मेरे जगह में, चलो कोई बात नहीं। ब्राह्मण नाई भंडारी, ब्राह्मण नाई धोबी, धोबा, हाँ, ब्राह्मण नाई धोबी गौड़, गाय चराने वाले, पानी बोने वाले, हमारे उड़ीसा में नाभि कौन है, बाल काटने, हाँ, नाई बोलने से बाल काटने वाला, और कुत्ता, ये 5 है भाई भाई, पंचू पांडव। तो मेरा ही भाई ये कुत्ता, खाया जाओ, हम और थोड़ा गाड़ी स्पीड चला लेंगे, खा लेंगे। लेकिन क्यूरियोसिटी बहुत बढ़ गया। मैं बोला माई ये क्या करती हो? बोले क्या किया? भात फेंक दिया, माड़ पानी पी लिया। बोला मैं जिंदगी में कभी भात खाई ही नहीं, इसीलिए तो देख ले, तेरे जैसे 5 को तो अकेले। तो मेरा तो आदत है पब्लिक रिलेशन, जनसंपर्क, जनसंबंध, उसको बढ़िया सेटिंग कर लिया। बोला और आइडिया बता। बोला मैं जिंदगी में कभी भात नहीं खाई, मैं माड़ पानी ही पीती हूँ, और 1 किलो चावल का माड़ पानी अकेले, और वो 1 किलो भात कुत्ता अकेले। तो फिर लिंक बन गया, तो बहुत बार उसका घर गया, तो देखता उसका कल्चर के साथ मैं भी सीखने लगा। अपना बाड़ी से सब भिंडी लाएगी, इतना भिंडी, एक पूरा फुल केला का कांदी, तुम लोग 4-5 केला सब्जी छोटो छोटो भाजा बना भी, उसका नहीं, पूरा लाया, ढोक दी। बोला ये मेरा गुरु का गुरु निकला। गोभी 20-25 गोभी, खाच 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 डालो, गोभी सब फेंको, रस। उस गांव के लोग बोलते हैं कि कभी कोई देखा नहीं उसको जिंदगी में एक टेबलेट खाते हुए। हम लोग इतना दिन जिया, वो कभी किसी हॉस्पिटल एम्बुलेंस में लोड़ के गई ही नहीं। अकेले औरत 25 औरत का काम करती है। ऐसा ही आसपास के एक औरत है, यहां पर बूढ़ी हो गई है,
अकेले काम करती है 7 औरत का, धान उन बोना, लगाना, ठिसना, सब कुछ अकेले करती। रिकॉर्ड होल्डर औरत है वो। धान बोहे ना, ऐसा करके बुरा ठबाक चली, लेबर कबाब, कभी बीमार नहीं। बेकार का ओलंपिक करते हैं इनको, खड़े मतलब हम लोग खड़े। जब खाना खाते हैं ऐसे ही खाना चाहिए। नहीं, तुम लोग खाते क्या हो? मार को तो फेंक दिया बाहर। हाँ मतलब ऐसे ही। मेन विटामिन तो जमीन पे खाया गर्दा, जो कुत्ता भी नहीं खाएगा, आप खा रहे हो। जैसे अभी क्या है, हम लोग मैदे का चीज खाते हैं। हाँ। और वो गेहूं का जो छिलका है। हाँ। वो गाय खाते हैं तो गाय। उसका चेहरा इतना चेहरा एकदम गोल गोल। और हम लोग वो फाइबर्स खा नहीं के है। फुसड़ू लाल सिंह। कोलेस्ट्रॉल बढ़ा लेते हाँ, हैं। कोलेस्ट्रॉल बढ़ा लेते हो। हाँ, तो ये है द स्टोरी ऑफ सूप एंड द फर्स्ट स्टोरी इज स्टोरी ऑफ नेचुरोपैथी फॉर मिट्टी चिकित्सा। मिट्टी में गड़ोगे कोई बीमारी नहीं रहेगा। सूप खाओगे तो आज जो बाजार में बैग लेके जाते हो ना, 20 टकार आलू, 30 टकार डीमेर भाजा, 40 टकार केला, 9 टकार भिंडी, उस समय क्या करोगे? 200 टकार गोभी ला के सूप बना के पियोगे, बाकी कुत्ता को फेंक दोगे। हम लोग खाते क्या हैं देखो ना एक बार, हमारा फूड प्रैक्टिस क्या है एक बार देखो ना, कितना खचड़ा फूड प्रैक्टिस है। हम बीमार नहीं पड़ेंगे, कौन पड़ेगा? और आप बोला देखो, वो लकड़ी का चूल्हा में सूप बनाती है, आपके पास ठपेक आग जला, वो भी नहीं लगता। हाँ, में स्विच बांधने से हो गया, लेकिन आप सूप बना के कभी नहीं पीते हो। कितना दुर्भाग्यपूर्ण बात है, सोचो। अक्कल माला, बुद्धिमाला की अक्कल माला। तो बुढ़िया को मैं पूछा, माई ये बता, ये जो भात फेंकती है तू मूर्ख है कि नहीं है? बोला बेटा पढ़ा लिखा तो तू है, तुम्हारा शहर का औरत लोग ज्यादा बुद्धि है, मेरा बुद्धि तुम बता। वो लोग माड़ फेंकता है, कचड़ा खाता है, मैं कचड़ा फेंकता हूं, माड़ पीती हूं। वो लोग हर महीना डॉक्टर के पास जाके दिखाता है, मैं जिंदगी में देख 80 साल। बोले हैं तेरा 80 साल? 80 साल जिंदा हूं। और कैसा बता, पसंद हूं कि नहीं? बोला हाँ माई तू पूरा पसंद। बहुत दिन हुआ गया नहीं, ये आफ्टर कोरोना, बिफोर दैट अभी क्या हुआ होगा नहीं पता, लेकिन मैं उस रास्ते पे गया तो जरूर एक बार हाजिरी मार के आता। वहाँ उधर घर, उनका घर है दूर है 60 जंगल, 35 किलोमीटर अंदर का जंगल। तो आप लोग आलू लाते हो, काट दिया, पानी में धो दिया, करते हो कि नहीं करते हो? हाँ या नहीं? मुंह खोलो। पहले धोना चाहिए। हाँ करते हो ना। तो जब आलू काटते हो तो पानी में क्या हुआ? आलू का मेन विटामिन चला गया। खाया क्या बाबा जी का? करेला लाते हो, करेला भजा बनाते हो ना, पीता वाला, कैसे बनाते हो? थोड़ा बॉईल कर दो, बॉईल करने के बाद फिर ला के बेसन में दे के भाज दिया, रहा क्या? बाबा जी का ठुल्लू। भिंडी को नहीं धोते हो, टमाटो काट के नहीं धोते हो, आलू को काट के क्यों धोते हो? तो अच्छा, हम लोग कितना बुद्धिमान, देखो बाजार गया, फ्रेश सब्जी लाया, क्या करता है? फ्रिज में डाल दो ताकि वो बासी हो जाए, और बासी वाला सब्जी काट के खाओ तो उसका फ्रेशनेस खत्म हो जाए, सोलर एनर्जी उसका खत्म हो जाए। तो नेचुरोपैथी में हम लोग जिंदगी का फूड लाइन को ऐसे ही काटते हैं, जिसके लिए बीमार पड़ते हैं। हो गया। सूप के बारे में कहानी सुना, फिर चटनी के बारे में एक बार सुनेंगे, और फिर जूस के बारे में सुनेंगे बाद में। अभी क्या टाइम हो गया?